थोड़ा बहुत खर्चा मोटे रकम क्या हुआ? देते हैं, देखना भाई। पता नहीं क्या बोल रहा है, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। क्या बताया आपने? अरे भैया ये कह रहा हूँ कि इसका जो इंजन है ना उसकी क्लच प्लेटें पूरी तरीके से घिस चुकी हैं, चेंज करनी पड़ेंगी और बैटरी का पूरा पानी खत्म कर डालना पड़ेगा क्योंकि उसकी वजह से बैटरी खराब हो जाती है। ठीक है वो